अगर आपका पेट का ऑपरेशन हुआ हुआ है, तो अगर छींक आए या खाँसी आए तो क्या करना चाहिए? लोगों की अक्सर ये शिकायत होती है कि छींक आती है या खाँसी आती है तो पेट के ज़ख्म पे बड़ी शदीद दर्द होती है। तो मैं उनसे यही कहता हूँ कि अगर कोई छींक आए या खाँसी आए, तो आप कोशिश करें कि अपने पेट को दबा लें। अपने ज़ख्म पे हाथ रख के उस पे ज़ोर दें और फिर खाँसी या छींक का काम करें, तो आपको दर्द की कैफ़ियत में कदरे बेहतरी होगी। लेकिन अगर आप पेट को दबाए बगैर खाँसी करेंगे, तो वाक़ई दर्द की शिद्दत होगी।